आज हमारे पास एक लैपटॉप आया है जो बहुत स्लो वर्क कर रहा है और चालू होने में 15 मिनट से ऊपर लग रहे हैं। फिर लैपटॉप के बैक कवर को ओपन करके हार्ड डिस्क को बाहर निकाल लिया। इसमें हम यूज़ करेंगे EVM की 512 GB SSD और आपके पीसी में कौन सी SSD है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। फिर हार्ड डिस्क को केसिंग से बाहर निकाल लिया और उसे SSD में लगा दिया और SSD को SATA स्लॉट में लगा दिया और बैक कवर को लगा के स्क्रू फिर से लगा दिए। फिर कस्टमर के लैपटॉप की हार्ड डिस्क को एक्सटर्नल केसिंग में लगा दिया जिससे वो हार्ड डिस्क कभी भी यूज़ कर सके। फिर फटाफट से विंडोज़ इंस्टॉलेशन कर दिया और सारे सॉफ्टवेयर डाल दिए। फिर लैपटॉप को पावर ऑन करके चेक किया तो लैपटॉप एकदम मक्खन जैसे चल रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।